नमस्कार, आप देख रहे हैं 10 न्यूज़ और मैं आपके साथ काजल। सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने एनजीटी, टीटीजेड और सुप्रीम कोर्ट की बंदिशों का जिक्र करते हुए आगरा जिले की मूलभूत समस्याओं के साथ ही इंटरनेशनल स्तर की सुविधाओं से ताज नगरी को लैस कराने के मुद्दे संसद में उठाते हुए सरकार से मांग की। सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने एनजीटी, टीटीजेड और सुप्रीम कोर्ट की बंदिशों का जिक्र करते हुए कहा कि आगरा इन बंदिशों के चलते इंडस्ट्री शून्य हो चुका है। आगरा में 5000 वर्ग मीटर से अधिक निर्माण नहीं हो सकता, जिसके चलते होटल और बैराज का निर्माण नहीं हो पा रहा है। इस दौरान एसपी सिंह बघेल ने सरकार से मांग की आगरा में इंडस्ट्री स्थापित करने के रास्ते खोले जाएं, जिनमें प्रदूषण नहीं फैलने के नियमों का भी पालन हो। इसके साथ ही सरकार आगरा को SEZ यानी स्पेशल इकोनॉमिकल जोन घोषित करे और आगरा में उद्योग स्थापित करने के लिए सरकार स्पेशल पैकेज भी दे। तो वहीं आगरा को कोटा की तर्ज पर एजुकेशन हब के रूप में विकसित करने के लिए IIT और IIM, इसके साथ ही आगरा में एक सैनिक स्कूल भी खोलने की मांग की। आपको बता दें कि सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने आगरा लोकसभा से निर्वाचित होने के बाद इस जिले की मूलभूत समस्याओं के साथ ही इंटरनेशनल स्तर की सुविधाओं से ताज नगरी को लैस करने के मुद्दे संसद में उठाए। कि आगरा में जो कैटेगरी वाइज डाल रखा है उससे हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। तो पिछले 10-15 साल से वहाँ पर 5000 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा का निर्माण नहीं हो पा रहा है। कोई होटल नहीं बन पा रहा है, बैराज नहीं बन पा रहा है, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री जी के आवास का जो क्लस्टर है वो भी नहीं बन पा रहा है। तो मैं आपके माध्यम से सरकार से अनुरोध करना चाहूँगा कि जो 10-15 साल में वहाँ पर उद्योग रुका है तो SEZ घोषित करते हुए स्पेशल पैकेज दिया जाए। और महोदय, जैसे कोटा एजुकेशन का बहुत बड़ा हब हो गया है, आपके पहलू में गुल ही गुल हों, इधर तो गुल की खुशबू ही काफ़ी है, तो थोड़ी सी खुशबू एक IIT हो जाए, एक IIM हो जाए और जो 100 सैनिक स्कूल हैं आगरा में, बहुत बड़ा एयरफोर्स और आर्मी का है, एक सैनिक स्कूल भी हमें प्रदान करने